तो आज हम लोग आगे फिर से मछली पकड़ने के लिए, और मछली पकड़ने से पहले केचुआ चाहिए, तो इधर हम केचुआ खोज रहे हैं। और केचुआ फाइनली एक मिल ही गया। तो केचुआ मिला तो केचुआ फंसा दिए कांटा में फंसाने के बाद डाल दिया पानी में। तो पानी में डालते ही उधर तो मछली नहीं लग रहा, तो हम लोग चल दिए दूसरे घाट की तरफ। और दूसरे घाट जाते ही एक मछली मिल गया, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद सब बच्चा दौड़ते आ गया मेरे पास, और दौड़ते दौड़ते तो आ गया है। उसके बाद मेरा भी खुशी का ठिकाना नहीं। फिर हुआ क्या कि फिर से एगो मछली पकड़े, आप लोग देख ही सकते हो। तो आधा घंटा रुके तो फिर भी नहीं लग रहा, फिर हम लोग को और मछली नहीं मिल रहा था। तो आज हम लोग 3 को मछली पकड़े और हम लोग चल दिए घर की तरफ।